लो भैया माशाल्लाह से काम शम अपना ख़त्म कर लिया मतलब ख़त्म की मतलब क्रॉकरी शोकरी लाती सेटअप लाता है ते फार्म हाउस की बड़ी एक अच्छी गल सानू नजर आई भैया ने वेखो बख्ता शख्ता इत्थे फुल प्रोटोकॉल चल रहा चेक करो ते बख्ता है ने होर की अली भाई तोते ओ पैरिट नहीं है ये इधर का नाम है अलग अलग ए मुर्गी लग रही मैनू ते भाई ये नहीं है बाहर का जानवर जिवें कि जंगल दा है जंगल है तो जंगली मगर वो कर की रहे ओ वे बाबा जी उन्होंने अपना मुंह छुपा लिया छुपाना ही सी उन्हें कहा अली नु वेख अली ने अली अली है की है अली है हेलो वाइट चिकन ये मुर्गियां ने यस सर ये पाकिस्तान में पहली तो वेख रहे हैं इधर आ इधर वाह वाह एक दी चुंझ नीली एक दी ला महरून एक दी ब्लैक ए भी नीली कलर की अंडे भी दिते ने अली भैया इन्होंने दिते सर आहो। अंडा गैप कर लिया सर नहीं गैप कर ली पागल चपेड़ा पवानी है फार्म हाउस वो मैंने कहना की हो रहा है ये भैया ने बड़ा इंजॉय कर रहे हैं काम तो नहीं सी मैंने लगता चिड़िया घर आए हुए हैं एक चिड़िया घर चाहे जो माहौल नहीं है मैं तुम दस दिया ए देखो तोते चेक करो ओ बच्चे नजर आए आहो अली भाई नजर आ रहे हैं छोटे छोटे वो वे वो अंदर ही बैठा है तो वो अजय उड़न जोगा थोड़ी होगा अगले बच्चे चेक करो अगला की अली भाई तो आगे नहीं कोई अगले भी तोते चेक करो तोते तोते रोपे चोटे ओ अली उंगल लाई हो वो डर गया इसको नहीं लावांगे हाँ वो वाह बच्चा क्या बात है भाई पानी पी रहे हुए दाना खा रहे क्या बात अली भी आगे आओ आगे क्या है आगे चेक कर लें भाई थक गया साड़ी बस हुई ओहो वाह कबूतर जैसे चेक कर वाह भी वाह क्या बात है भोंडू एक किलो खा रहे हाँ तेन बुखार है कौन यार ब्राउन ब्लैक मिक्स है ना है ना वो वाला दिखाए वो जो सामने बैठा था सुला इसके अंदर कर ले जाली के आगे कर ले अब वो ऊपर वाला जिसके पर थोड़ा सा अब जूम करें हाँ हाँ यही भावा ने ली इधर से आइए आगे की है क्या है चिकन चिकन बड़े वाला चिकन देखा नहीं हाँ चले आप चेक करो वो अभी उनके बेबी हैं छोटे छोटे लेकिन फार्म हाउस बड़ा प्यारा है बरकी रोड के ऊपर ही है ठीक है फैक्ट्री आती है पाइपों वाली उसके साथ ही गली एंटर करें तो साथ ही फार्म हाउस आ जाता है और बड़ा प्यारा माहौल है इधर आए इधर ये हमारा सेटअप लग चुका हुआ है सारा काम शाम हमने कर लिया हुआ है अब हमें रेस्ट मिली है घंटे दो की चेक करें कितना बात वो लिए तो ए है वाह वो वाला चिकन हाँ ये भी खाते ने जो मशहूरी देंदे ने ये अलग किया है एक नू वो इधर से रास्ता है इधर अंडे देते हैं अच्छा अंडे देंदे ने वो वाली मुर्गी क्या बात है क्या बात बड़ी है वाली आगे आओ वाली भाई आगे भी बड़ा माहौल चल रहा है अच्छा रैबिट मिलेंगे वाइट कलर के क्या बात है अली भी ये बड़ा माहौल अच्छा है ओहो इसको कैप्चर क्लोज करके करें भाई क्लोज हो गया क्लोज हो जाली के मतलब कि एक मिनट दिखाएं आप जरा कैमरे को इधर हो गया वाह क्या वो बात इसके पीछे सारे रैबिट बैठे हैं हाँ और सामने बाबा जी खरगोश छोटे छोटे गुलगुजे चिलगुजे वो चिकन चेक करें कैसे कैसे हाँ इसको जूम नहीं करें जूम करें क्या बात है अली भाई ये जो है ना स्पीड दिखा रहा है मैं ये ऊपर भी बैठे हैं अली भाई ऊपर भी जोड़ियां हमें लगता है ना हाँ ये अभी उसका वो बच्चे हैं ओहो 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 जी जी लक्ष्मी जी ये चिकन दोनों चेक करें कैसे ओ अली उसको डरा रहा है अब पर हो ये मैं बदमाश आदमी आहा वो आपको दिखा रहा है कि मैं ऐसे करता हूँ
इसका जी एक भाईजान पर आप भी माशाल्लाह हम यहाँ पर एंड करते हैं। माशाल्लाह आपको मॉल शॉल दिखा दिया, और सारा रैबिट आपने दिखा दो, एंजॉय रैबिट। किया होगा। रैबिट रैबिट दिखा देते हैं आपको जरा फिर से। वो उनके बेबी भी बेबी भी ये बड़े वाले हैं मगर अली, इसको एक मिनट को इनके पीछे हट आंखें जाओ। जो है वो पिंक कलर की क्यों है, क्या मसला है इनको? Red वो कलर छोटे के। छोटे ओए होए ओए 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 ओए, ये चिलगूजे बड़े प्यारे हैं। ये भी ये- पीठ दिखा रहा है भाई अली बस। भाईजान ये आबशर बनी हुई है, चेक करें। ठीक है, ये बड़ा मॉल है, हम शाम को आपको दिखाएंगे। ठीक है, मिलते हैं आपको थोड़ी देर तक।